फ्रेंड, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंजेस सेट कैसे कर सकते हैं। तो इसी वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो की पूरी जानकारी के लिए वीडियो लास्ट ज़रूर देखना है। बहुत सिंपल स्टेप है जो आपको देखनी है, फॉलो करनी है। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंजेस सेट करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग को ऑन करेंगे। सेटिंग ऑन करने के बाद में यहाँ से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड का। आपको यहाँ पे साउंड एंड वर्जन पे क्लिक करना है। साउंड एंड वर्जन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है रिंगटोन का। रिंगटोन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ काफ़ी सारे रिंगटोन देखने को मिल जाती है। जो भी आपको सेट करना है आप इस तरह से सेट कर सकते हैं। तो इसी के अकॉर्डिंग आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंजेस सेट कर सकते हैं। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।